मैं ओपन करूंगी। आज मैं ओपन करूंगी टॉयज। ओके, स्टार्ट करते हैं। टॉयज, वाओ, ये दो स्पिनर है, ये एक येलो वाला, एक रेड वाला, और ये स्टैम्प एक और है। ये इसका स्माइली फेस है, इसका भी स्माइली फेस है। और ये स्पिनर है, ये टूटा हुआ है। Oh, no. इसको जब पैसे घुमाते हैं फिर वो घूमता है। और ये कार है, ये कैटो वाली। इसको ऐसे ये ग्रैनी है, इसको जब ऐसे करता है ये फिर जंपिंग करती है। और ये कैंडी है, इसका ये पेन है, ये ऐसे लिखता भी है, ये टूटा नहीं। और ये एक बॉटल है, इसका ये टूट जाए, ये मैं बाबा से जुड़ूंगी। और ये हॉर्स है, इसका नाम वो है हॉर्स, ये बकरा। ओके, ये इसका नाम ये वाला होता है, पिंक कलर का। और ये रिंग है, ये टूटी हुई है, ऐसे होती है, ऐसे टूटती है। और ये रिंग का ये ज़ैफ़ा भाई है, ये ज़ैफ़ा भाई बनाया। और ये वाला इसको जोड़ते हैं ऐसे, ये फिर ऐसे बटन दबाते हैं, फिर वो टुक हो जाएगा। और ये हेलो किटी है, इसको भी करते हो। ये भी हेलो किटी है, इसको भी करते हो। और ये यूनिकॉर्न है, इसको बाकी दिखाते हैं। और ये चॉकलेट है, इसे रेस करते हैं को। और ये पिकाचू है, इसे ये जो है इसे ऐसे बैठाते हैं, ये बैठता नहीं है। और ये छोटो का ये टूट गया, ये मैं जोड़ दूंगी पापा से। और ये स्लाइड है, इससे ऊपर जाता है, फिर स्लाइड ले लेते हैं। और ये रिंग है, इसे पहनते हैं। मिनी स्टोर से अगर आपको मेरे टॉयज अच्छे लगे सब खेल इसके साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।